आपका भी फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है तो आपको इस वीडियो में बताएंगे किस तरह से आप इसको यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। कोई कॉल भी करता तो नहीं सुनाई देता, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताएंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, लाइक कर ले और कमेंट करें। तो चलिए आपको बता दें किस तरह से करना है। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पर ऊपर जो स्वैप करना है, जैसे ही आप लोग स्वैप करिएगा, अगर यहाँ पर कोई आपके पास कॉल कर रहा है मगर आपको सुनाई नहीं दे रहा है तो आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पर देखना है कि अगर आपका यहाँ फ़ोन तो साइलेंट पे तो नहीं है। अगर यहाँ पे आपका रिंग पे यहाँ पे इस प्रकार से रहता है तो आपका जो यहाँ पे आवाज़ आएगा तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे देख लेना है। और इतना करने के बाद यहाँ से बैक आना, आपको 3-4 सेटिंग ऐसा बताएंगे जिससे आपका जो फ़ोन का आवाज़ नहीं सुनाई दे रहा है। अगर सुनाई दे रहा है थोड़ा-थोड़ा तभी भी आपका ये जो आपका ये प्रॉब्लम होगा वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट हुआ, सेकेंड में आपको क्या करना है, आपका जो ये वाला बटन इसको दबाए रखना है। जैसे ही आप लोग दबाए रखिएगा तो आपको यहाँ पे एक बटन और देखने को मिलेगा नीचे के साइड, तो आपको क्या करना है उस पर टैप करना है। यहाँ पे आपको देखना है कोई तो आप में यहाँ तो डाउन तो नहीं है इस प्रकार से। अगर डाउन है तो आपको कोई कॉल करेगा तो आपको यहाँ पर सुनाई नहीं देगा। तो आपको सबको यहाँ से ऑफ कर लेना है। ये करने के बाद आपको यहाँ पे एक चीज़ और करना है जिससे और भी आसानी से आपका जो ये आवाज़ नहीं आ रहा था वो भी हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको अब क्या करना है, आप लोगों को सेटिंग में जाना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पर अपना सेटिंग में चल जाते हैं तो जाने के बाद आपको नीचे की साइड स्क्रॉल करते जाना, ठीक है। जैसे ही आप स्क्रॉल करते जाइएगा तो आपको एक बटन आपको देखने के बाद साउंड एंड वेरिएशन, उस पर ही टैप करना है। जैसे ही टैप करिएगा तो मेरे फ़ोन में जो आवाज़ नहीं आ रहा था तो इस प्रकार से मेरे में था, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या किए सब कुछ इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताते चले। तो सबसे पहले ये वाला जो यहाँ पर था इस सब को आपको यहाँ से ऑफ करना है। जैसे ही आप यहाँ पर आप सब करिएगा जो भी आपको यहाँ पे जो ये वाला जो आवाज़ नहीं आ रहा था वो सब कुछ आपके फ़ोन में आने लगेगा। अगर इस तरह से भी आपके फ़ोन में नहीं हो पाता है, ये सब ट्रिक नहीं काम कर पाता है, तो आपका जो ये स्पीकर होगा ना, आपका फ़ोन का स्पीकर ख़राब हो गया तो आपको क्या करना है, आपको जाना है वहाँ से आपको ठीक करा लेना है। अगर ये सब सेटिंग करने के बाद नहीं हो पाता तो आपको जाके ठीक कराना ही होगा। तो कैसा लगा वीडियो आप ज़रूर कमेंट में बताएं। और भी इंफॉर्मेशन के साथ वीडियो देखना चाहते तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, लाइक कर ले और कमेंट करें। जो भी प्रॉब्लम हो कमेंट बॉक्स में तुरंत ही बताएं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।